हेलो दोस्तों, नमस्कार। नीचे दिए गए जो आपको तुलसी सीसी दिखाई दे रही है, जी हाँ दोस्तों, यह वाटियम कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो कि संपूर्ण तरीके से आयुर्वेदिक तरीकों से बनाई जाती है। यह सूखी खांसी, गीली खांसी, दमे वाली खांसी, COPD क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज या डिसऑर्डर, ये कई प्रकार के खांसी हैं, पुरानी खांसी, ये सारी कंडीशन में लाभदायक है। इसके जो डोज होंगे 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml रात में लेनी होती है। बेहतर रिजल्ट आपको देखने को मिलती है। सो दोस्तों, इसी प्रकार से इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, जरूर करें।